तो गाइज इसको तो आप जानते होंगे, ये है हमारा हैंड टैम बर्ड टिंकू। तो जैसे ही आज हम कॉलोनी में आए दोस्तों, हम ढूंढने लगे हमारे हैंड टैम बर्ड टिंकू को, जो कि हमें चारों ओर कहीं नहीं दिख रहा था। फिर हमें यहाँ पर कोने में बैठा दिखा, तो फटाफट से हमने इसको ले लिया दोस्तों हाथ में। और उसके बाद हमारे टिंकू बर्ड की जो थी ट्रेनिंग का समय था, तो फटाफट से इसको करने लगे हम ट्रेन। दोस्तों बर्ड को ट्रेन करना बहुत ज़रूरी है। अभी जिसको हम बार बार इधर उधर बिठा रहे हैं, हमारे कंधे पर बिठा रहे हैं, सर पर बिठा रहे हैं, और बार बार हम इसे उंगलियों पर ले रहे हैं, एक दूसरी उंगलियों पर, जिससे कि आगे चल के ये ट्रेन हो जाएगा और हमारे हाथ से आगे डरेगा भी नहीं, क्योंकि अभी तो ये छोटा है। और जैसे ही ये बड़ा हो जाएगा तो दोस्तों देख सकते हैं, ये उड़कर भी ये भी पीछे चला गया है। तो इस तरह से ये भागेगा नहीं, हमारे पास ही